हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू एमडीसी लर्निंग स्टैंडर्ड एफआई बीकॉम सब्जेक्ट कॉमर्स टू टॉपिक कॉन्सेप्ट ऑफ सर्विसेज. फ्रॉम फर्स्ट चैप्टर कॉन्सेप्ट ऑफ सर्विसेज वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द टॉपिक लेवल ऑफ सर्विसेज. लेवल ऑफ सर्विसेज प्रोफेसर लेविट Give product concept model can be applied to service product. Now see students, this level of services, it is given by the Professor Levitt. Okay, he has given the level of services. He says that there are different level of services. Okay, and from different level of services, the customers get different types of satisfaction. Okay, the various level includes core service benefit, basic service, expected service, augmented service and potential service. So see, the first level of the service includes core benefit. Second one is basic service, third one is expected service, fourth one is augmented service and fifth one is potential service. Now one by one we are going to see what is core benefit, what is basic service, what is expected service, what is augmented service and what is potential service. Okay. See, the core benefit, it is the primary level of service product. It is the primary, the first level of service product is the core benefit. It constitutes the primary benefit that a consumer wants from a service. Okay, see, whenever the consumer is taking any services, okay, he expect a core benefit from that. Jabhi bhi consumer koi service lena chahta hai to uska ye expectation hota hai ki uska kam se kam basic jo requirements hai wo fulfill ho. Correct. For instance, a customer buy a movie ticket for the core benefit of entertainment. Customer movie tickets क्यों buy करता है, वो movie क्यों देखना चाहता है, just for entertainment. ठीक है, तो उसका जो ये entertainment जो demand है ये उसका fulfill होना चाहिए. And in case of college, the core benefit is education. है ना, और अगर कोई भी college में admission लेता है तो उसका core benefit क्या होगा, core expectation क्या होगा उसका, कि उसे education मिलना चाहिए. तो students, whenever the consumer is taking any services, okay, or buying any services, the basic needs which the consumer wants to be fulfilled, that is known as core benefit. है ना, जैसे यहाँ पे दो examples दिया है कि अगर हम ticket निकालते हैं movie का तो हमारा basic requirement क्या रहता है कि हमारा entertainment होना चाहिए. और दूसरा, अगर हम college में admission लेते हैं तो हमारा basic requirement है कि हमारा education पूरा होना चाहिए. Correct. So this is known as core benefit. Okay. Then next one is basic service. Now what do you mean by basic service? See, the basic service is a service provided transforms a core benefit into a basic service. ठीक है, जो कोर बेनिफिट को बेसिक सर्विस में ट्रांसफॉर्म करता है, इसी को हम क्या कहते हैं, बेसिक सर्विस. मीन्स द सर्विस विच ट्रांसफॉर्म्स द और विच ट्रांसफर द कोर सर्विस बाय गिविंग एडिशनल सर्विसेज, दैट इज नोन एज व्हाट, बेसिक सर्विस. ठीक है, सी द सर्विस प्रोवाइडर एड सर्टन फीचर्स टू द कोर बेनिफिट. अभी कोर बेनिफिट में सर्टन फीचर्स को अगर ऐड किया गया तो ये बेसिक सर्विस बन जाता है एंड ट्रांसफॉर्म्स इट इंटू बेसिक सर्विस. ठीक है, तो क्या बोला मैंने बच्चों, कि जो कोर बेनिफिट है, जो कस्टमर डिमांड करता है कॉलेज, लाइक कॉलेज में या एंटरटेनमेंट मूवी देखने के लिए, अगर इस बेनिफिट के साथ कुछ उसमें एडिशनल ऐड किया जाए तो इसे हम बेसिक सर्विस कहते हैं. करेक्ट. सी, बेसिक सर्विस कंसिस्ट ऑफ ऑल दोज फैक्टर्स विच कस्टमर एज्यूम टू बी प्रेजेंट इन एनी सर्विस ऑफरिंग. ठीक है ना, सी फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने आपको लास्ट स्लाइड में बोला कि अगर हम मूवी देखने जाते हैं, है ना, मूवी देखने अगर हम जाते हैं तो हमारा मेन पर्पज़ क्या होता है, एंटरटेनमेंट. करेक्ट. लेकिन मूवी देखते वक्त हमने जब भी टिकट्स लिया मूवी का, तो हम ये एज्यूम करते हैं कि मूवी देखने के लिए वहाँ पे प्रॉपर सीट्स अवेलेबल रहेंगे, प्रॉपर वेंटिलेशन रहेगा, एसी रहेगा, स्क्रीन क्लियर रहेगा. तो ये एक बेसिक चीज़ें हैं जो हम एज्यूम करते हैं, जो कस्टमर एज्यूम करता है. ठीक है, तो इसी को हम बेसिक सर्विस कहते हैं. सी एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल, एन एयरलाइन हैज़ एयरक्राफ्ट सीटिंग अरेंजमेंट. जब भी हम एयरक्राफ्ट का टिकट लेते हैं एरोप्लेन का, तो वहाँ पे सिटिंग अरेंजमेंट होती है या प्रॉपर सिटिंग अरेंजमेंट होनी चाहिए, ये कस्टमर एज्यूम करेगा. एंड अदर इंफ्रास्ट्रक्चर टू इम्प्लीमेंट दिस सर्विस. बजट एयरलाइंस लाइक इंडिगो, स्पाइस जेट एक्सेट्रा प्रोवाइड कस्टमर्स ओनली विद बेसिक सर्विस. है ना, तो सी वेन एवर वी आर गोइंग इन एरोप्लेन, तो वहाँ पर हमें बेसिक सर्विसेज भी मिलनी चाहिए. वी बुक द टिकट्स टू गो फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस. तो ये हमारा तो मेन, ये हमारा जो है, ये क्या हुआ, ये हमारा कोर बेनिफिट हुआ. लेकिन इस कोर बेनिफिट के साथ साथ हमें जो एडिशनल सर्विसेज देते हैं,
राइट, जो एडिशनल बेसिक सर्विस देते हैं, जो कस्टमर एज्यूम करता है कि हाँ हमें पीने के लिए वहाँ पे पानी मिलेगा, कुछ खाने के लिए मिलेगा, सिटिंग अरेंजमेंट प्रॉपर होगी, करेक्ट. सो ऑल दिस इज़ नोन एज बेसिक सर्विस. ठीक है, देन द थर्ड वन इज़ एक्सपेक्टेड सर्विस. नाउ व्हाट इज़ एक्सपेक्टेड सर्विस? एट द थर्ड लेवल द सर्विस प्रोवाइडर प्लान्स फॉर एक्सपेक्टेड सर्विस प्रोडक्ट. थर्ड लेवल पे कौन सा है? एक्सपेक्टेड सर्विस. द एक्सपेक्टेड सर्विस मस्ट कंसिस्ट ऑफ अ सेट ऑफ एट्रीब्यूट्स एंड कंडीशंस विच बायर नॉर्मली एक्सपेक्ट व्हेन दे परचेस अ सर्विस प्रोडक्ट. सी फॉर इंस्टेंस, अ रेस्टोरेंट मस्ट प्रोवाइड गुड सर्विस विथ वेल ट्रेंड स्टाफ, गुड फूड, प्रॉपर सिटिंग अरेंजमेंट, क्लीन एनवायरमेंट, वॉशरूम्स एक्सेट्रा. है ना, जब भी हम रेस्टोरेंट्स में जाते हैं तो क्या एक्सपेक्ट करता है कस्टमर? कस्टमर ये एक्सपेक्ट करता है कि उसे वहाँ पे एक वेल ट्रेंड स्टाफ जो है वो ट्रीट करे, वहाँ का फूड अच्छा हो, प्रॉपर सीटिंग अरेंजमेंट हो, क्लीन एनवायरमेंट हो, वॉशरूम्स वगैरह अवेलेबल हो. तो इसी को हम क्या कहते हैं? एक्सपेक्टेड सर्विसेज, करेक्ट. तो दिस इज़ नोन एज एक्सपेक्टेड सर्विस एंड इट इज़ एट द थर्ड लेवल. देन फोर्थ वन इज़ द ऑगमेंटेड सर्विस प्रोडक्ट. ये क्या होता है? ऑगमेंटेड सर्विस प्रोडक्ट. ठीक है, ऑगमेंटेड सर्विस प्रोडक्ट मतलब बच्चों की ऐसा कंज्यूमर का एक्सपेक्टेशन जो कंज्यूमर कुछ ज़्यादा एक्सपेक्ट करता है. सी एट द फोर्थ लेवल द सर्विस प्रोवाइडर प्रोवाइड्स ऑगमेंटेड सर्विस दैट एक्सीड कस्टमर्स एक्सपेक्टेशन. फॉर एग्जांपल, एन एयरलाइन में प्रोवाइड होटल एकोमोडेशन टू पैसेंजर्स व्हेन देयर इज इन ऑर्डिनेट डिले इन फ्लाइट टेक ऑफ ड्यू टू प्रॉपर वेदर कंडीशंस. ठीक है, देखो जब भी हम प्लेन का बुकिंग्स करते हैं, टिकट का, तभी हमारा पर्पस क्या होता है कि हमें एक जगह से दूसरी जगह पे जाना है. ठीक है, और प्लेन में हमें सारी सुविधाएं मिले, लाइक पानी मिले, खाना मिले, वॉशरूम्स मिले, प्रॉपर सिटिंग अरेंजमेंट, प्रॉपर सीट्स मिले, है ना. ये सारी चीज़ें हमें प्लेन्स में मिलनी चाहिए. लेकिन सपोज़ कि प्लेन लेट हो गया बिकॉज ऑफ वेदर कंडीशंस, ठीक है, तो यहाँ पे जो भी कस्टमर्स है उनको रहने के लिए जगह भी तो चाहिए ना. तो ये जगह अवेलेबल करके देना कस्टमर्स को, ठीक है, इन इमरजेंसी केस. इसी को हम क्या कहते हैं? ऑगमेंटेड सर्विस प्रोडक्ट, जिससे कस्टमर्स की एक्सपेक्टेशंस क्या हो जाती है? ज़्यादा हो जाती है. दैट इज़ नोन एज ऑगमेंटेड सर्विस प्रोडक्ट. द सर्विस प्रोवाइडर में प्रोवाइड अ स्पेशल गिफ्ट और सम अदर बेनिफिट टू डिलाइट द कस्टमर. मतलब कस्टमर को और खुश करने के लिए हम कुछ सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, है ना. तो इसी को हम क्या कहते हैं? ऑगमेंटेड सर्विस प्रोडक्ट. देखो आपको मैं एक एग्जाम्पल दूँ. सपोज कि मैंने ना 20,000 के टप्परवेयर के डब्बे खरीदे, है ना, 20,000 मैंने एयर कंटेनर बॉक्सेस खरीदे टप्परवेयर के. तो जब भी मैंने 20,000 के कुछ प्रोडक्ट खरीदे टप्परवेयर से, तो टप्परवेयर ने मुझे कुछ गिफ्ट में दे दिया, कुछ गिफ्ट कर दिया. ठीक है, सो दैट इज़ नोन एज ऑगमेंटेड सर्विस प्रोडक्ट, जिससे कस्टमर को सर्विस प्रोवाइडर ने क्या किया? खुश कर दिया, है ना. सो दैट इज़ नोन एज ऑगमेंटेड सर्विस प्रोडक्ट. नेक्स्ट वन इज द पोटेंशियल सर्विस प्रोडक्ट. वॉट इज पोटेंशियल सर्विस प्रोडक्ट? सी द पोटेंशियल सर्विस प्रोडक्ट इज द प्रोडक्ट ऑफ द फ्यूचर. द सर्विस प्रोवाइडर मस्ट बी प्रोएक्टिव टू फाइंड आउट वेदर बेटर वेज ऑफ डिलाइटिंग टू द कस्टमर. फॉर एग्जाम्पल, अ हॉलीडे रिसोर्ट कैन प्रोवाइड एडेड वैल्यू टू कस्टमर बाय ऑर्गेनाइजिंग कल्चरल इवेंट्स, साइट सीइंग, स्पेशल गेम्स एक्सेट्रा, है ना. सी वेन एवर वी आर गोइंग टू रिसोर्ट, है ना, रिसोर्ट में हम क्या करते हैं? हम सपोज कि रिसोर्ट में हम गए और वहाँ पे हमें सिर्फ इतना ही पता है कि वहाँ पे वाटर राइड्स है, ठीक है, पार्क वगैरह है जहाँ पे वी कैन एन्जॉय. लेकिन वहाँ पे जाने के बाद जो सर्विस प्रोवाइडर है, जो रिसोर्ट वाला है, उसने कुछ ज़्यादा सर्विसेज ऑर्गेनाइज कर दिए, लाइक कल्चर इवेंट्स रख दिए वहाँ पे साइट सीइंग टूर पे लेके गए, है ना, स्पेशल गेम्स रखवा दिए. तो इससे और भी लोगों का एंटरटेनमेंट हो गया. Such actions on the part of service provider will enable the customer to get introduced to others and also it will be memorable experience to the customers, है ना. तो ऐसा करने से क्या होगा students? अगर service provider ने आपको ज़्यादा कुछ services दे दिए, like sightseeing बताया मैंने आपको, special games, cultural events, तो इससे क्या होगा? जो भी customer है उसके लिए ये जो दिन है, that day will be memorable for him, है ना. वो दिन वो हमेशा याद रखेगा और वो resort जहाँ पे वो गए थे वो भी उनके लिए, यू नो, कस्टमर के लिए बहुत ही यू नो सेटिस्फेक्शन देगा वो रिसोर्ट. और दूसरा, नेक्स्ट टाइम वापस वो उसी रिसोर्ट में जाना चाहेंगे और वो चार लोगों को बताएंगे भी कि हाँ ये रिसोर्ट अच्छा है, वहाँ पे अच्छी सर्विस है, अच्छे अच्छे फैसिलिटीज़ है, अच्छे अच्छे एक्टिविटीज़ है ना. और वहाँ पे जो सर्विस प्रोवाइडर है वो हमारे एक्सपेक्टेशन से कुछ हमें ज़्यादा देता है. तो दैट इज़ अबाउट द पोटेंशियल सर्विस प्रोडक्ट. I hope students you understood the five levels of services. We saw the five level of services, that is
कोर बेनिफिट, बेसिक सर्विस, एक्सपेक्टेड सर्विस, ऑगमेंटेड सर्विस एंड पोटेंशियल सर्विस, हर एक स्लाइड में मैंने एग्जाम्पल दिया है, सो दैट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, थैंक यू.